कि फ्रेंड्स अभी शाम के 6 बज रहे हैं। 30 तारीख है, 30 अगस्त। और भाई इस टाइम लगातार ऋषिकेश में बारिश चल रही है और गंगा जी फुल एकदम रौद्र रूप में है। भाई देख सकते हैं इतनी लंबी लंबी ऊंची ऊंची लहरें उठ रही हैं जैसे कि समुंदर में उठती हैं। तो भाई बहुत ज़्यादा इस टाइम बारिश और मौसम बहुत ख़राब है और चार धाम के रास्तों में भी हर जगह लैंडस्लाइड हो रही है। तो भाई अभी सेफ रहें, घर पे रहें, बढ़िया रहेगा। और अभी देखिए भाई मैं आपको वीडियो दिखाने के लिए, बनाने के लिए अभी रेनकोट डाल के और अम्ब्रेला लेकर आया हूँ। भाई इस बात पे फॉलो जरूर कर लेना। जय गंगे मैया की, हर हर महादेव।